वेलकम बैक टू माय चैनल अनिता उपाध्याय। और आज जो है मैं ऐसे टॉपिक पे आपको जो है सिखाने जा रही हूँ, इम्यूनिटी बूस्टर बनाना। जो है देखिए फ्रेंड, कोरोना काल चल रहा है, सबको जो है सुरक्षा की बहुत जरूरत है। तो आज मैं सिखा रही हूँ गुड़, हल्दी और अदरक की छोटी छोटी गोलियां बनाना, जिसको कि सुबह शाम आप लीजिएगा फ्रेंड। मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, जहाँ तक हो सके आप घर में रहें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें फ्रेंड। जहाँ तक हो सके मास्क और सैनिटाइजर का यूज करें फ्रेंड। तो देखिए मैंने इसके लिए क्या सामग्री ली है फ्रेंड। देखिए मैंने जो है घी लिया है, हल्दी ली है और लौंग लिया है, अदरक लिया है और तुलसी का पत्ता लिया है, गुड़ लिया है। और ये हमारे जो है प्राकृतिक हर्ब्स हैं, जो कि हमारे किचन में ही बहुत आसानी से मिल जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं क्या करूंगी कि मिक्सर जार लूंगी और इसमें मैं अदरक को और तुलसी का पत्ता और लौंग जो है पीस दूंगी। अगर इस तरह से नहीं पीस पाएंगे तो थोड़ा सा उसमें पानी भी डाल सकते हैं फ्रेंड। देखिए फ्रेंड्स, लगभग इसमें मैंने 25 ml पानी डाल के जो है पीस लिया है। और अब मैं जो है कढ़ाई रख दी हूँ गैस पर और गैस ऑन कर दी हूँ फ्रेंड। और देखिए इसमें मैं थोड़ी सी घी डालती हूँ। घी डालूंगी लगभग 15 ग्राम के, और उसमें फिर ये पिसा हुआ अदरक, तुलसी और लौंग का पेस्ट मैं जो है डालती हूँ। गैस को मैं मीडियम आंच पे रखती हूँ फ्रेंड। और अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ 2 चम्मच हल्दी पाउडर। ये सब जो है हमारे किचन की चीजों से कितनी अच्छी जो है हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता जो रहती है, इससे बनेगी। सर्दी, खांसी और जो हल्के हल्के बुखार रहेंगे उसमें भी फ्रेंड्स ये सहायक है। और इसमें मैं लास्ट में डालती हूँ गुड़। 25 ग्राम तक हल्दी डाला था और गुड़ लिया है मैंने 25 ग्राम तक गुड़ लिया है। अदरक 25 ग्राम, सबकी मात्रा एक समान रहेगी। गुड़, अदरक और हल्दी तीनों जो है एक बराबर रहेगा फ्रेंड। देखिए जैसा कि ये एकदम मैं स्लो आंच करके एकदम सूखा कर लूंगी और इसकी छोटी छोटी गोलियां बना के रख दूंगी फ्रेंड। लगभग एक छोटे वाले चॉकलेट के जैसे मैं इसकी गोलियां बनाऊंगी और इसको एक डिब्बे में भर के रख दूंगी। और सुबह शाम एक एक गोली लेना है फ्रेंड्स। जो हमारे गले की खराश रहती है और थोड़ी हरारत रहती है और खांसी आती है, उसके लिए ये जो है बहुत सहायक है फ्रेंड। अभी ये 5 मिनट पकने में लगेगा फ्रेंड। अच्छे से जो है इसको पक जाना चाहिए ताकि गोलियां जो है ठंडे होने पर आराम से बन सके। हमारा लगभग हो ही चुका है फ्रेंड। और ये जब तली छोड़ने लगेगा तब मैं जो है इसको अभी जो है गैस को बंद कर दूंगी फ्रेंड। अगर चाहें आप तो किसी कांच के डब्बे में रख के चम्मच से भी आधा चम्मच के लगभग ले सकते हैं। ये जो है किसी कफ सिरप से बहुत ही अच्छा है फ्रेंड। मैंने अपने घर में यूज करके देखा है, बहुत ये जो है सहायक है। बूढ़े तक जो है इसको बहुत चाव से खाते हैं। इसमें गुड़ पड़ा रहता है फ्रेंड, हल्दी है, सब जो है हमारे जो है किचन में ही स्वास्थ्य का सामान मौजूद है। तो हम सब जो है क्यों ना इस तरह का करके सब अपने अपने घरों में बना के खाएं फ्रेंड। यह समय जो है बहुत सेंसिटिव है फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से ये हमारा तली छोड़ दिया है और मैं अभी गैस को ऑफ करूंगी फ्रेंड। जो है सूख चुका है अभी, और इसको मैं इस तरह से थोड़े थोड़े पीसेस लेके जो है इस तरह से गोलियां बना। फ्रेंड्स इस तरह से हमारी जो है ये लगभग 2-2 ग्राम की गोलियां बन चुकी हैं। और इस तरह से एक एक गोली सुबह शाम जो है खा लेने का।
और हमारे चैनल को फ्रेंड आप लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड। और ये हमारी चाची माँ के द्वारा ही मैंने सीखा है। और इस तरह का जो है आप भी बनाइए और खाइए। थैंक यू।